अपनी औकात में रहना सीख बेटा, वरना जो हमारी आंखों में खटकता है वो शमशान में भटकता है। डीजे राजा डीजे सागर प्रोडक्शन। तलवारों पर अब धार लगानी होगी। अब कुछ लोग अपनी औकात भूल गए हैं, उन्हें अपनी औकात याद दिलानी होगी। बीट बनाने वाले चमचों सुनो, इस लाइन में हम अभी तुम्हारे बाप हैं। तो मिक्सिंग की सागर प्रोडक्शन। हमसे मुकाबला करना है तो अपनी सोच को अपडेट और औकात को अपग्रेड करो। डीजे राजा बोल तेरे बाप को कि यहाँ का बादशाह मैं, तेरे बाप को कि यहाँ का बादशाह मैं, तेरे बाप को कि यहाँ का बादशाह मैं। डीजे राजा